राग व्रिंदावनी सारंग राग व्रिंदावनी सारंग की उत्पत्ती काफी थाट से हुई है इस राग के आरुह में शुद्ध नी और अवरुह में कोमल नी प्रियोग किये जाते हैं इस राग में गंधार और धैवत यानि गः और धह ये दोनों स्वर्व वर्जित हैं अर्थात ये दोनों स्वर्व इस राग में प्रियोग नहीं किये जाते हैं इस प्रकार इसकी आरुह और अवरुह में पांच-पांच स्वरों के प्रियोग होने के कारण इस राग की जाती ओडव ओडव है इसका वादी स्वर रिशब यानी रे है और समवादी स्वर पंचम यानी पह है इस राग का गायन समय दिन का दूसरा प्रहर है राग व्रिंदावनी सारंग के आरोह अवरोह और पकड़ इस प्रकार है सबसे पहले सुनिये आरोह और अब सुनिये आवरोह इस राग की पकड़ इस प्रकार है नीर सारे मारे पार मारे ता अब सुनिये राग व्रिंदावनी सारंग की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्यलय में निबद्ध है इसमें सुलह मात्राएं होती है पहले प्रस्तु थे इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई सा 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 नी पा पा मरे रे मा पा पा सा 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 नी पा पा मरे रे मा पा पा मा पा सा सा नी पा मरे रे मा नी पा मरे सा मा पा सा सा नी पा मरे रे मा नी पा मरे सा अब प्रस्तु थे इस स्वर्मालिका का अंतरा प्रस्तु थे इस स्वर्मालिका अंतरा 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 अंत था2istanी नहीं ताम होगो है माद प्पनी मेफ ऑलिदी प्पनी जू merely और भंच सासा देपार मेरे मारे और है सासा देपार बहले मार... जहाँ अभी आपने सुनी राग ब्रिंदावनी सारंग की स्वर्मालिका अब सुनिए इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल हैं तपती धूप जेट की आई पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई तपती धूप जेट की आई सूरज ने जब लियांगर आई सूरज ने जब लियांगर आई तपती धूप जेट की आई अब प्रस्तुत है इस रचना का अंतरा सुखे सारे ताल तलईया सुखे सारे ताल तलईया सबसे पूछे धरती मैया कहां गए सब की परचाई कहां गए सब की परचाई सापती धूप जेट की आई सापती धूप जेट की आई सापती धूप जेट की आई